भी मेरी तरह अलार्म लगा कर सोते हैं। आप जल्दी सोना चाहते हैं पर सो नहीं पाते। आपको रात में देर से नींद आती है पर सुबह उठ नहीं पाते। आपको सोना काफी पसंद है पर आपको सुबह उठना जरूरी है पर आप उठ नहीं पाते। आइए कुछ फैक्ट्स बताता हूँ। सुबह उठने के वैसे तो काफी फायदे होते हैं। आपने देखा होगा, अगर आपको कहीं पिकनिक जाना है या अपने परिवार के साथ कहीं घूमने जाना है तो आप जल्दी रेडी हो जाते हैं। और जैसे आपके बच्चों या अपने फ्रेंड्स ने कोई मैच रखा है गली में, या सुबह उठकर आपको मैच खेलने जाना है, तो तब भी आप जल्दी उठ जाते हैं क्योंकि अंदर से एक्साइटमेंट रहती है जल्दी उठने की, तो आप जल्दी उठ जाते हैं। अगर 21 दिन तक आप कोई काम निरंतर कर लेते हैं या 21 दिन तक आप जल्दी सुबह उठ जाते हैं तो बॉडी अपने आप ही जल्दी उठ जाएगी।